क्या आपको पता है ये जो बड़े वीडियो क्रिएटर हैं उनकी वीडियो पर ज्यादा व्यू क्यों आता है? आ जाओ रीजन बताता हूँ। ऐसी 3 साउंड इफेक्ट्स वेबसाइट जो हर क्रिएटर को यूज करनी चाहिए। फर्स्ट वेबसाइट है BBC लाइब्रेरी। इस वेबसाइट पर 33,000 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स हैं जिन्हें आप फ्री में डाउनलोड और यूज कर सकते हो। सेकंड वेबसाइट है freesound.org। इस वेबसाइट पर तो और भी मजेदार साउंड इफेक्ट्स हैं, एक बार ट्राई जरूर करना। थर्ड वेबसाइट है myinstant.com। और अगर आप इंटरटेनमेंट वीडियो या मीम्स वीडियो बनाते हैं तो आपको सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे यहाँ पर। जाओ आप भी साउंड इफेक्ट्स को यूज करो और अपने नेक्स्ट वीडियो को वायरल करो। ऐसे ही शॉर्ट्स देखने के लिए सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। थैंक यू।